तुम्हारा जन्म कहाँ हो ये तुम्हारे हाथ में नहीं है, लेकिन ज़िंदगी को बदलना तुम्हारे हाथ में। और एक बात हमेशा याद रखना कि अगर लाइफ में कभी प्लान ए वर्क ना करे तो 25 लेटर और पड़े हैं, उनमें ट्राई करो। एंड यदि आपका किसी चीज़ में इंटरेस्ट है तो उसको करने का कभी कोई सही समय नहीं होता है। एंड एक बात हमेशा याद रखना कि सही समय नहीं आता है, हमें उस समय को सही बनाना पड़ता है। तो जो भी आपकी लाइफ का गोल है, आप उसकी तरफ फोकस रहो। एंड जो भी आपका इंटरेस्ट है उसे अचीव करने के लिए आप जितनी मेहनत कर सकते हैं उतनी मेहनत करिए।